So this is arrow, and that's the bow. Bow. So they'll put a string here. Okay. And then yeah, bending, and then they. And then they you shoot. You shoot, yeah. Wow. And like okay, like this, and yes. Two at a time. No, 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 one, one at a time. Okay. there is a movie in India, the Bahubali, and that person shoots two arrow at a time. So the unifier of Bhutan is known as someone called as Shabdrung. Okay. Shabdrung Ngawangnam here. Mm-hmm. So he was the one who has actually instituted the dual system of governance. Mm-hmm. So dual system as in one was the political system, one was the religious system. So during those days in Tibet it was only religious. Mm-hmm. Even the Dalai Lama was a spiritual leader. Yes. Okay, he was not a political leader. No. So he was a So then Zhabdrung was actually originally from Tibet. So he came to Bhutan in 1616, okay? He came in the year 1616. Okay. And then when he came to Bhutan, Bhutan was just a jungle, you know? Yeah. And then there was no Buddhism. Oh. There was, people were worshipping trees, like stones. Mm-hmm. Yeah, they were like killing animal, offering to the, you know, like to the natural, like sun. Mm-hmm. It's called Bonism. Bonism. So they were like pretty much worshipping this Bonism. So then it was Shabdrung who was actually like who came here and who brought this Dupakaju, that was like that the religion. He brought this religion and then he started building fortresses which okay. we call the Dzongs. Ah. So this is the first Dzong yeah. which is built in 1616. It started in 1616 itself. So this is like one of the oldest Dzong. And the reason why it's called Simtokha means Sem means a witch. A witch. Witch, demoness. Yes. So Tokha means on top. So it was believed that during those days there was a demoness who was living, you know, like in that area. And it was harming a lot of people and animals and you know. And then just to subdue that demoness, the Zhabdrung has prophesied, you know, he saw in his dream that he should build one fortress. After subduing the demoness, so that the demon will never come back again, you know. Mm-hmm. So it was believed that there is one demoness was buried there, mm-hmm. and then that fortress was there. तो दोस्तों इस समय मैं हूँ समथगा ज़ोंग में. बहुत ही अच्छी जगह है ये एक्चुअली दिस इज़ वन ऑफ़ दी फर्स्ट ज़ोंग जो जिसकी वजह से भूटान में भूटानीज कल्चर आया और अंदर जो है बहुत ही कलरफुल एनवायरनमेंट है जो अंदर जो प्रतिमाएं हैं जो मूर्तियां हैं बहुत ही कलरफुल है और मैंने देखा कि उनके ऊपर कोई गारलैंड्स या कोई माला नहीं है बट इधर उधर बहुत सारे वहाँ फ्लावर वासेस रखे हैं लोग यहाँ पर मिल्क ऑफ़र करते हैं तो अंदर एक्चुअली फ़ोटोग्राफी और वीडियोग्राफी करना एकदम मना था तो वहाँ मैं अंदर से आपको व्यू नहीं दिखा पाया तो आप जब भी आइए ये जो मेन थिम्पू शहर है उससे थोड़ा सा ऊपर आके है तो आप ज़रूर विज़िट करिए यहाँ पे कि बहुत शांत और बहुत पीसफुल एनवायरनमेंट है आपको मैं दिखाता हूँ एक बार ये देखिए ये ऊपर चढ़ के जाना होता है रास्ता काफ़ी ऊपर है और ये देखिए कितना शांत है सब तो ज़रूर आइए यहाँ पे तो दोस्तों मैं इस समय आ गया हूँ थिम्पू के टॉप मोस्ट पॉइंट पे और मैं आपको बता नहीं सकता कितना सुंदर ये है मतलब मैं वर्ड्स ही नहीं है मेरे पास मैं बस आपको दिखा सकता हूँ ये कैसा है तो आइए आपको दिखाता हूँ कि थिम्पू वैली जो है वो थिम्पू के टॉप मोस्ट पॉइंट से कैसी दिखती है आप ये वीडियो में तो देखिए जब आप यहाँ आएंगे तब इसको एक्चुअली में विटनेस करिए यू विल बी मेस्मराइज्ड
दोस्तों ये है टाकिन प्रिजर्व, बट अनफॉर्चुनेटली हम लेट हो गए हैं यहाँ पे और ये बंद हो चुका है। तो हम यहाँ से थोड़ा डिटूर करेंगे और कोशिश करेंगे कि हमको जो टाकिन यहाँ का नेशनल एनिमल है वो कहीं दिख जाए। तो चलिए देखते हैं। आई एम गेटिंग ए वेरी क्लियर व्यू इन माई कैमरा। वो जो पीछे चल रहा है वो इधर देखिए मेरा हाथ। हां वो अभी सामने से आया ना, वो तो हम लोगों ने देखा। यह दादा चला गया यहां पे ऊपर आके हमको यहां से हमने टाकिन देखा है। एक्चुअली टाकिन जो है वो थोड़ा सा पीछे की तरफ रहते हैं जो प्रिजर्व है, लेकिन लकली वी वर लकी और वो यहां पे थे। और मैं आपको व्यू दिखाता हूं कि वो एक्चुअली टाकिन क्या है, यहाँ का नेशनल एनिमल है। और जो टाकिन है वो एक शीप और काउ का हाइब्रिड फॉर्म है। सो इट्स रियली नाइस एंड इट्स द नेशनल एनिमल ऑफ भूटान। तो बहुत ही शाई एनिमल होता है, अपने आप को डिफेंड नहीं कर सकता, इसीलिए इसको प्रिजर्व में रखते हैं टाकिन को। सो दैट्स ऑल अबाउट टाकिन प्रिजर्व। और इट इज़ रियली नाइस कि हम इसको देख पाए और विटनेस कर पाए यहाँ के नेशनल एनिमल को। तो फ्रेंड्स इस समय मैं वापस आ चुका हूँ थिम्फू सिटी के अंदर। तो हमने वहाँ पे हमारा थिम्फू का साइट सीइंग का डे वन का टूर ख़त्म किया और फिर रूम पे गए, थोड़ा फ्रेशन अप हुए, तो वापस आए हैं यहाँ डिनर करने के लिए। ये मेन मार्केट एरिया है, यहाँ कल भी आए थे हम। तो अभी हम देख रहे हैं, हमने तीन होटल्स देखे हैं, एक है होटल टैंडम, एक है FNB और एक है जुम्बा लाटू। सो प्रॉबेबली देखते हैं कहाँ जाएंगे, मोस्ट प्रॉबेबली जुम्बा लाटू जाएंगे। और ये देखिए कितनी आज थोड़ी सी भीड़ कम है, क्योंकि हॉलीडे था आज, तो मार्केट एरिया थोड़ा सा लेस क्राउडेड है एज़ कम्पेयर टू यस्टरडे। तो फिर भी इस समय मौसम हल्का हल्का ठंडा है, काफ़ी कोल्ड तो नहीं है, बट फिर भी जैसे मैं एक हल्की सी जैकेट पहने हुआ। आज हमने काफ़ी कुछ कवर किया थिम्फू में, जो सिटी है वो हमने देखा, थोड़ा सा जब हम आउटस्कर्ट्स पे गए जो डिजोंग थे उनको विज़िट किया। तो कल का प्लान ऐसा है कि कल सुबह हम अर्ली मॉर्निंग करीब 9 बजे निकलेंगे, एक ये रिजॉर्ट है यहाँ से करीब 10 किलोमीटर की दूरी पे, वहाँ हम जाएंगे। क्या रिजॉर्ट है वो कल मैं जब पहुँचूंगा तब मैं आपको बताऊँगा किस तरीके की चीज़ें हैं वहाँ पर। और फिर हम यहाँ पर जो एक्सप्लोर करेंगे सिटी में बाकी जगह, जिसमें से कि हमारा एक हाई लाइट पॉइंट रहेगा बुद्धा पॉइंट। तो बस आज के लिए इतना ही। तो आज का ब्लॉग मैं यहीं समाप्त कर रहा हूं, क्योंकि अब मैं घर जाऊंगा और बाकी सब लोग भी बहुत थक गए हैं। तो अब हम लोग यहां सीधे अपनी जो टैक्सी है उसको लेके ड्राइव करेंगे घर के लिए। तो बाकी मिलते हैं कल थिम्फू के बचे हुए साइट सीइंग करने के लिए। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा YouTube चैनल और Facebook पेज। धन्यवाद।